अमेरिकार उत्तर पूर्वांचल में भयंकर बरफ झड़ जहाँ गत दशंधि सबुठारु बड़ झड़ बोली कहुच्छी। भयंकर बरफ झड़ जो जनजीवन गंभीर भाव में प्रभावित होती। तेबे न्यूयॉर्क सहर में जरूरीकालीन सेवा को छाड़ी अन्य समस्त जानवाहन चलाचल उपर कटकणा लग जाइछि। बरफ झड़ जो प्राय 8000 अधिक विमान उड़ाण बातिल करा जाइछि। अमेरिकार उत्तर पूर्वांचल में भयंकर बरफ झड़ जहाँ गत दशंधि सबुठु बड़ झड़ बोली कहुच्छी। भयंकर बरफ झड़ जो जनजीवन गंभीर भाव प्रभावित होती। विशेषकर अमेरिकार न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, फिलाडेल्फिया, बोस्टन, न्यू जर्सी, मासाचुसेट्स एवं कनेक्टिकट समेत उत्तर पूर्व अमेरिकार अनेक राज्य में यही झड़र प्रभाव अधिक रही। पाणीपाग विभाग पक्षर एथिपाई अलर्ट जारी कर आगामी 7 दिन जाए यार प्रभाव अधिक रहा नहीं पाणीपाग विभाग आकलन कर उक्त अंचल हाई अलर्ट जारी कर बरफ झड़े प्राय 6.5 कोटी लोक प्रभावित होती। बरफ झड़ जो अनेक स्थान में प्राय 18 ରୁ 24 इंच पर्यंत बरफ जमी रही। किसी स्थान में घंटा को 2 ରୁ 3 इंच बेगे बरफपात होता रेकर्ड कर। न्यूयॉर्क शहर में जरूरीकालीन सेवा को छाड़ी अन्य समस्त जानवाहन चलाचल पर कटकणा जारी कर। बरफ झड़ जो प्राय 8000 अधिक विमान उड़ान बातिल कर। एपरिक एयर इंडिया न्यूयॉर्क को निजर समस्त विमान सेवा बातिल कर। शहर में विद्युत सेवा ब्याहत होती। प्रबल पवन एवं बरफपात जो गछ पड़ी अनेक स्थान में विद्युत संयोग विच्छिन्न हो जाइछि। न्यू जर्सी, वर्जिनिया एवं डेलावेयर हजार हजार लोक अंधार रही। न्यूयॉर्क एवं न्यू जर्सी समेत प्राय 7टी राज्य में जरूरीकालीन परिस्थिति घोषणा कर। स्कूल और कॉलेज और सरकारी कार्यालय गुड़िक बंद रखा जाइछि। तेबे विंटर स्टॉर्म हर्नाडो भाव निर्मित यह बरफ झड़ जो न्यूयॉर्क समेत एकाधिक विमान बंदर में उड़ाण बाधाप्राप्त होती। एयर इंडिया फेब्रुआरी 23 और 24 तारीख में यह समस्त शहर को जावाक निजर समस्त विमान सेवा बातिल कर। यात्री बातिल होता विमान यात्री मानक पुनः बुकिंग एवं अन्य जरूरी सहायता जोगाई देवाई एयर इंडिया विशेष ग्राउंड टीम नियोजित होती। यात्री मानक सुविधा एयर इंडिया पक्षर 24 घंटा हेल्पलाइन नंबर जारी होती। 1169329333 एवं 1169329999 यात्री मानक विमानबंदर आसवा पूर्व एयर इंडिया ऑफिशियल वेबसाइट कि सोशल मीडिया माध्यम निज विमान स्थिति जांच करने को परामर्श दी जाइछि।